अधूरी मोहब्बत की आखिरी रात। बरसात की एक ठंडी शाम थी। गांव की पगडंडी पर भीगी हुई चुनरी संभालती हुई रागिनी धीरे धीरे चल रही थी। उसकी आंखों में आंसू थे, लेकिन होठों पर मुस्कान लाने की कोशिश कर रही थी। आज उसके हाथ में अपनी शादी का निमंत्रण था, पर जिस इंसान को वह सबसे पहले देना चाहती थी, उसी से उसकी खुशियाँ बिछड़ चुकी थी। वह मंदिर के पुराने बरगद के पेड़ के पास पहुंची। वहीं आरव उसका इंतजार कर रहा था। दोनों कई महीनों बाद आमने सामने हुए थे। रागिनी ने कांपते हाथों से शादी का कार्ड उसकी ओर बढ़ाया। आरव ने कार्ड खोला, दूल्हे का नाम पढ़ा और कुछ पल के लिए उसकी आंखें नम हो गई। उसने मुस्कुराने की कोशिश की और बोला, मुबारक हो तुम्हें, तुम्हारी खुशियाँ मिल गई। रागिनी की आंखों से आंसू बह निकले। उसने धीमे से कहा, अगर खुशियाँ होती तो मैं आज तुम्हारे सामने यूं रोती नहीं। दोनों कुछ देर तक चुप रहे। बारिश की बूंदें उनकी खामोशी को और गहरा कर रही थी। आरव ने कहा, अगर तुम चाहो तो अभी भी मेरे साथ चल सकती हो। मैं सारी दुनिया से लड़ लूंगा। रागिनी ने सिर झुका लिया। नहीं आरव, मेरे माँ बाप की इज्जत मेरी जिम्मेदारी है। मैं उनसे प्यार करती हूँ, लेकिन तुमसे भी बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ। यह सुनकर आरव की आंखों से भी आंसू बह निकले। शादी का दिन आ गया। रागिनी दुल्हन बनी बैठी थी, लेकिन उसके चेहरे पर वह चमक नहीं थी जो हर दुल्हन के चेहरे पर होती है। उधर आरव गांव छोड़कर शहर चले गया। जाते समय उसने आखिरी बार उस रास्ते को देखा जहां वे दोनों साथ साथ चला करते थे। 7 साल बीत गए। एक दिन रागिनी अपने छोटे बेटे के साथ शहर के अस्पताल पहुंची। उसका बेटा बीमार था। डॉक्टर के कमरे का दरवाजा खुला और सामने वही चेहरा था जिसे उसने कभी दिल से चाहा था, आरव। दोनों की नजरें मिल गई। समय जैसे ठहर गया। आरव ने बिना कुछ कहे बच्चे का इलाज किया। जाते जाते रागिनी बोली, तुमने शादी कर ली। आरव मुस्कुराया, लेकिन उस मुस्कान में दर्द छिपा था। नहीं, कुछ रिश्ते दिल में इतने गहरे बस जाते हैं कि उनके बाद किसी और के लिए जगह नहीं बचती है। रागिनी की आंखें भर आई। उसने बस इतना कहा, काश किस्मत ने हमारा साथ लिखा होता। आरव ने आसमान की ओर देखा और बोला, कुछ प्रेम कहानियां साथ रहने के लिए नहीं, बल्कि जिंदगी भर याद रखने के लिए बनी होती है। रागिनी बेटे का हाथ पकड़कर चले गए। आरव अस्पताल की खिड़की से उसे सब देखता रहा जब तक वह भीड़ में ओझल नहीं हो गई। उस दिन दोनों फिर से बिछड़ गए, इस बार हमेशा के लिए। सीख गए, सच्चा प्यार हमेशा मिलन नहीं मांगता। कभी कभी त्याग, सम्मान और यादें ही प्रेम की सबसे बड़ी पहचान बन जाती है। दोस्तों, यह कहानी